रहमान अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर आफियत से होंगे। इस वीडियो में मैं आपको ग्रेनेडिलिया ड्रॉप के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, जो कि पीटीके 51 ड्रॉप है, जो कि बहुत ही अच्छा वर्क करता है अगर किसी इंसान को अस्थमा की कंडीशन है, यानी ऐसे अफराद जिनके ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल बहुत ज्यादा लो है, चलते हैं तो उनको एक सफोकेशन या फिर एक सांस का मसला जो है ना वो देखने को मिलता है। तो ऐसे तमाम केसेस से पेशेंट को निकालने के लिए पीटीके 51 ड्रॉप बहुत ही अच्छा वर्क करता है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पीटीके 51 इसे हम कौन कौन सी डिजीज में इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके साथ पेशेंट को कौन कौन सी अलामत देखने को मिलती है, तो इसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके साथ मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन जो है ना वो इस्तेमाल की गई है, जो कि पेशेंट को इन तमाम सिचुएशन से निकालने के लिए अपना रोल प्ले करते हैं। ये तमाम इंफॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, अगर किसी की कोई क्वेरी है या फिर अगर किसी ने कोई ट्रीटमेंट करवाना है, तो वो नीचे मेरी ईमेल के ऊपर अपनी अलामत बताकर या फिर अपनी रिपोर्ट सेंड करके अपना ट्रीटमेंट करवा सकता है। दोस्तों, पीटीके 51 जो कि एक ग्रेनेडिलिया ड्रॉप है, जो कि बहुत अच्छा वर्क करता है अस्थमा की कंडीशन, यानी ऐसे अफराद जिनके ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल बहुत ही कम है, ऐसे अफराद के लिए ये ड्रॉप बहुत ही अच्छा वर्क करता है। ये जो होम्योपैथिक ड्रॉप है, ये ब्लड में जो ऑक्सीजन की सैचुरेशन है उसको लेवल को इंप्रूव करता है, और उसकी वजह से पेशेंट को जब बार बार चलता है तो उसको एक सफोकेशन का सिम्टम देखने को मिलता है, एक हार्ट में कंजेशन का सिम्टम देखने को मिलता है। तो इस तमाम सिचुएशन से पेशेंट को निकालने के लिए ये ड्रॉप बहुत अच्छा वर्क करता है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इसे हम कौन कौन सी डिजीज में इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी सबसे पहले ये ड्रॉप बहुत अच्छा वर्क करता है अगर ऐसे अफराद जिनको रिस्पायरेटरी कंफर्ट जो है ना वो देखने को मिलता हो, यानी ऐसे अफराद जिनको रेस्पिरेटरी रिलेटेड जो है ना वो इशू देखने को मिलता हो, यानी ऐसे अफराद जिनको जो ब्रोंकियल ट्यूब होती है उसमें इन्फ्लामेशन देखने को मिलती हो, और उसके साथ उनको पेशेंट को ब्रोंकाइटिस का सिम्टम देखने को मिलता हो, या फिर एलर्जी ब्रोंकाइटिस का सिम्टम देखने को मिलता हो, और उसके साथ पेशेंट को अस्थमा की कंडीशन देखने को मिलता हो, तो ऐसे केस में ये ड्रॉप बहुत ही अच्छा वर्क करता है। यानी दोस्तों, ये रिस्पायरेटरी प्रॉब्लम में पेशेंट को इन तमाम सिचुएशन से निकालने के लिए ये ड्रॉप बहुत अच्छा वर्क करता है। और उसके बाद दोस्तों, ऐसे अफराद जिनकी चेस्ट में से एक्सपेक्टोरेशन जो है ना वो देखने को मिलती हो, यानी ऐसे अफराद जिनकी चेस्ट में से स्पूटम की एक्सपेक्टोरेशन आप देखने को मिलती हो, यानी ऐसे अफराद जिनको बहुत ज्यादा स्पूटम जो है ना उसका अखराज जो है ना वो देखने को मिलता हो, और उसके साथ पेशेंट को जब सांस लेता हो तो इतनी ज्यादा जो है ना पेशेंट में चेस्ट पे एक बलगम जो है ना वो जमा हो जाती है, जिसकी वजह से पेशेंट को सांस लेना जो है ना वो मुश्किल हो गया हो। तो ऐसे तमाम अफराद या ऐसे तमाम इंसान की चेस्ट को बलगम से साफ करने के लिए या बलगम को बाहर निकालने के लिए ये ड्रॉप बहुत ही अच्छा वर्क करता है। ये जो ड्रॉप होता है, ये जो लंग्स की एयरवेज होती है उसकी इन्फ्लामेशन के ऊपर असर करता है, और इन्फ्लामेशन को कवर करता है, इन्फ्लामेशन को खत्म करता है, और जो सांस का जो पैथवे होता है उसको बेहतर करता है। तो ऐसे तमाम इंसान जिनको सांस लेने में दिक्कत होती है, तो इनमें ये ड्रॉप बहुत अच्छा वर्क करता है। उसके बाद दोस्तों, ऐसे अफराद के ऊपर ये ड्रॉप बहुत अच्छा वर्क करती है जिनका ब्रोंकोडाइलेशन का इशू जो है ना वो देखने को मिलता हो। यानी दोस्तों, ऐसे अफराद जिनकी जो लंग्स की ब्रोंकल ट्यूब होती है उनमें एक डायलेशन जो है ना वो देखने को मिलती हो, उनकी जो साइज है उसमें एक इजाफा देखने को मिलता हो, जिसकी वजह से पेशेंट जब बार बार चलता है तो उसको एक सांस लेने में दिक्कत देखने को मिलती हो। इन दोस्तों, जब हम सांस लेते हैं तो जो हमारी लंग्स की एल्वोलाई होती हैं वो फूल जाती हैं, और जब हम सांस छोड़ते हैं तो वो सिकुड़ जाती हैं। यानी दोस्तों, जब किसी इंसान की जो एल्वोलाई होती हैं वो परमानेंटली हार्ड हो गई हो, वहां पे एक म्यूकस की डेपोजिशन जो है ना वो जमा हो गई हो, तो ऐसे केस में भी ये ड्रॉप बहुत अच्छा वर्क करता है, और इसके साथ जो इंसान की सांस लेने की सलाहियत होती है उसको इम्प्रूव करता है। ये जो ब्रोंकाइल होती है, ये जो लंग्स की ट्यूब होती है उनमें जो डायलेशन होती है, उनकी जो एक फ्लेक्सिबिलिटी होती है उसको इंप्रूव करने के लिए भी ये ड्रॉप बहुत अच्छा वर्क करता है। और उसके बाद दोस्तों, ऐसे अफराद जिनमें बार बार जो है ना वो स्पूटम का सिम्टम देखने को मिलता हो, उनकी जो इन्फ्लामेशन है उसको खत्म करने के लिए, उनकी जो इरिटेशन है उसको रिड्यूस करने के लिए भी ये ड्रॉप बहुत अच्छा वर्क करता है। यानी दोस्तों, ये ड्रॉप एज ए एंटी इन्फ्लामेटरी वर्क करता है, और उसमें जो एयरवेज सूज गई हैं या एयरवेज में जो स्पूटम जमा हो गया है उसको बाहर निकालने के लिए भी ये ड्रॉप बहुत अच्छा वर्क करता है। तो यानी दोस्तों, ऐसे अफराद जिनको अस्थमा रिलेटेड प्रॉब्लम है, ब्रोंकाई रिलेटेड प्रॉब्लम है, या ब्रोंकाई ट्यूब में इन्फ्लामेशन है, या ब्रोंकाई ट्यूब ब्लॉक है जिसकी वजह से पेशेंट को बार बार जोर से सांस लेनी पड़ती है, तो इन तमाम सिचुएशन से पेशेंट को निकालने के लिए ये ड्रॉप
बहुत अच्छा वर्क करता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसे हम कौन कौन सी अलामत में इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी दोस्तों ऐसे अफराद जिनको ऐसा मालूम होता है कि इनकी चेस्ट में एक कंजेशन का सिम्टम देखने को मिलता है, तो ऐसे केस में ये ड्रॉप बहुत अच्छा वर्क करता है। और उसके बाद दोस्तों ऐसे अफराद जिनके जिस्म के मसल जो है ना वो सुकड़ने सलाहियत जो है ना वो रखते हो, यानी इनके जिस्म की जो मसल्स है उनका साइज जो है ना वो श्रिंक हो गया हो, तो ऐसे केस में भी आप ये ड्रॉप जो है ना वो इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके साथ दोस्तों ऐसे अफराद जिनको अस्थमा रिलेटेड प्रॉब्लम हो, या फिर सांस का मसला हो, या दिल की बहुत धड़कन जो है ना वो तेज रहती हो, और उसके साथ जब पेशेंट चलता हो तो वो सांस फूलता हो, और उसके साथ पेशेंट को एक कफ का सिंड्रोम देखने को मिलता हो, तो इन तमाम सिचुएशन से पेशेंट को निकालने के लिए ये ड्रॉप बहुत अच्छा वर्क करता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें कौन कौन से होम्योपैथिक मेडिसिन जो है ना वो इस्तेमाल की गई हैं, और इंसान को इन तमाम सिचुएशन से निकालने के लिए कैसे अपना रोल प्ले करती हैं। इसमें सबसे पहली जो मेडिसिन इस्तेमाल की गई है वो है अफिंड्रा वल्गरस। दोस्तों अफिंड्रा वल्गरस होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि एक ब्रोंकोडायलेटर मेडिसिन है। इन दोस्तों जो लंग्स की ब्रोंकाई ट्यूब होती हैं उनकी जो डायलेशन होती है उसको इंप्रूव करने के लिए ये मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है। यानी ऐसे अफराद जिनकी ब्रोंकाई ट्यूब जो है ना वो सिकुड़ गई है, उसमें लचक पैदा करने के लिए ये होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है, जो कि इस कॉम्बिनेशन में डली हुई है। उसके बाद नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है ग्रेंडेलिया। ग्रेंडेलिया एक बहुत ही पावरफुल एक्सपेक्टोरेंट है, यानी ऐसे अफराद जिनके बार बार चलने में उनका सांस जो है ना वो फूलता हो, इन दोस्तों जो जिस्म में ऑक्सीजन का लेवल पर इंप्रूव करने के लिए, उसके साथ सांस की जो रफ्तार है उसको बेहतर करने के लिए ये होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है। उसके बाद नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है जस्टेशिया। दोस्तों जस्टेशिया ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब आपकी एयरवेज में इन्फ्लामेशन हो और उसकी वजह से पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत देखने को मिलती हो। इन दोस्तों एयरवेज की इन्फ्लामेशन को खत्म करने के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन जस्टेशिया बहुत अच्छा वर्क करती है, जो कि इस कॉम्बिनेशन में डली हुई है। उसके बाद नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि इस कॉम्बिनेशन में डली हुई है वो है लोबेलिया। दोस्तों लोबेलिया ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी की जो ब्रोंकियल ट्यूब है उसमें एक स्पेज्म जो ना वो देखने को मिलते हो, एक अकड़ाव जो ना वो देखने को मिलता हो, जिसकी वजह से पेशेंट बहुत मुश्किल से सांस जो ना वो लेता हो। इन दोस्तों जो ब्रोंकियल ट्यूब होती है उनको रिलैक्स करने के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन लोबेलिया बहुत ही अच्छा वर्क करती है। जो दोस्तों ये होम्योपैथिक मेडिसिन ग्रेलिया PTK 51 ड्रॉप जो कि अस्थमा या फिर अस्थमा रिलेटेड कंडीशन से पेशेंट को निकालने के लिए बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मुझे सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबाएं ताकि हमें नई आने वाली वीडियो के बारे में अपडेट रह सकें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।